घुंगुड़ी प्रॉब्लम आजिकल ऑलमोस्ट बहुत जनकर देखा जाए घुंगुड़ी प्रॉब्लम। तो घुंगुड़ी प्रॉब्लमटा एक्चुअली केते ट्रिटमेंट दरकार केमती जानबे जेतेबेले व्यक्ति घुंगुड़ी मारुछंती प्लस ता सहित बेले बेले सडन तांकर घुंगुड़ी सब साउंड बंद हो जाउछि, तांकर निश्वास प्रश्वास बंद हो जाउछि आ केते समय परे पुणी माने अस्तव्यस्त होइकि उठी पडुछंती। माने जेमती माने तांको ऑक्सीजन पूरा बंद हो जाइथिला आ तांको पूरा ऑक्सीजन दरकार सेमती हिसाब रे जदि माने से उठी पडुछंती सेई घुंगुड़ी रो ट्रीटमेंट दरकार पड़ी पारे। से कंडीशन को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया भी कुहा हुए।